डैनियल एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल डैनियल्स मोटो जर्नी। तो आज का जो टॉपिक है बेसिकली कोई रिएक्शन नहीं, कोई मॉडिफिकेशन नहीं, कुछ भी नहीं है। बस आज एक छोटी सी क्लिप बनाने आया हूँ मैं यार अपने एग्जॉस्ट को लेकर, तो मैं दिखा देता हूँ। सो अपने आज एग्जॉस्ट को लेकर हम वीडियो बनाने वाले हैं, ठीक है। जैसे मैं तुम्हें बताया, जैसे मेरे पे है BS3 KTM RC 390, ठीक है। तो गाइस सीन क्या है ना, एग्जॉस्ट लगाया मैंने, जिन देखा है उनको पता भाई कितना लाउड है, और जिन्होंने नहीं देखा मैं अभी उनको सुना दूंगा कितना लाउड है। तो गाइस आज बेसिकली मैं क्या है, आज मैं सिर्फ एक वोटिंग करने आया हूँ कि यार देखो, बहुत बंदों को मेरा एग्जॉस्ट बहुत पसंद है और कुछ बंदों को मेरा एग्जॉस्ट बिल्कुल पसंद नहीं है, ठीक है। तो आज हम वही करते हैं, आज हम एक छोटी सी क्लिप बनाएंगे एंड वोटिंग करेंगे कि एग्जॉस्ट करना चाहिए या नहीं। बहुत बुरा लग रहा है, अगर एग्जॉस्ट में हटाना पड़ा तो बहुत बुरा लग रहा है, पर मजबूरी भी है। अगर मेरे को लगा के घूमना पड़ा तो बहुत सारा रिस्क भी है और फिर थोड़ा नॉइज़ पोल्यूशन भी है। तो मैं तुम्हें सुनाता हूँ और चेक करना कैसा साउंड है, और मेरे को ज़रूर कमेंट में बता देना कि मैं एग्जॉस्ट लगाऊँ या नहीं लगाऊँ। तो चेक करते हैं मेरी बाइक को। सो अपनी 390 एरी, ठीक है, जिस पे लगा है डुअल बैरल एक्सील, और भाई ये बहुत ज़्यादा बजता है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि 390 सीसी है, बड़ा सीसी है, तो तभी ज़्यादा बजता है। और तभी मैं तुम्हें पूछ रहा हूँ यार, वोटिंग ज़रूर करना, कमेंट में मेरे को बता देना कि भाई लगाऊँ या नहीं लगाऊँ, ठीक है। तो आज अपने साथ भाई पवन भाई भी है। क्या हाल है ब्रो? बढ़िया भाई। और एक बुलेट भी है, इसमें भी कुछ छेड़खानी देखेंगे भाई। पर आज मेन टॉपिक तो भाई इस चीज़ को लेके है, इस जानवर को लेके, ठीक है। तो अभी रिसेंटली मेरे हेलमेट का भी थोड़ा काम बैठ गया था और थोड़ा जुगाड़ बिठाया। देखो मैं कंटेंट बनाने तो नहीं निकला हूँ, ठीक है, एक छोटी सी क्लिप बनाने आया हूँ, एक छोटी सी वीडियो बनाने आया हूँ। तो इसका बिना देरी करे तो मैं तुम्हें साउंड सुनाता हूँ। तो अब इसको चेक करते हैं, और भाई इसका साउंड सुनना लिटरली बहुत ज़्यादा लाउड है। और तुम्हें एक मस्ती बात बताऊंगा, एक तो देखो ये भी विदाउट DB है एंड ये DB है। एक में मैंने DB लगा रखा है क्योंकि बहुत एक्सट्रीम लाउड है यार, ठीक है। तो ये देखो, बहुत ज़्यादा लाउड है यार, ठीक है। तो मुझे बताना वोटिंग करके, तो ठीक है यार। साउंड तो तुमने सुन लिया होगा, मतलब भाई हिला देने वाला साउंड है लिटरली इसका, ठीक है। और अभी रिसेंटली यार एक छोटा सा सीन भी हो गया था, मेरा एक एक्सीडेंट हो गया था। एक प्यारी सी पापा की परी ने मेरी गाड़ी पे आके मारा, एंड ये देखो क्या हुआ है, यहाँ पे गैप आ गया है, ठीक है। यहाँ से देखिए मारा और भाई साहब गैप आ गया है, एंड इंडिकेटर भी टूट गया मेरा। तो देख लो यार क्या हाल है। तो मैं अभी तुम्हें इसका ना एक फ्लाई बाय देता हूँ, इसका फ्लाई बाय चेक करना, 2 फ्लाई बाय या 3-4 फ्लाई बाय दूंगा, चेक करना। साउंड भाई एक्सट्रीम लाउड है। तो शुरू करते हैं। सो गाइस अब फिर से ब्लॉग शूट कर रहा हूँ मैं, ठीक है, ये वाला, क्योंकि जो वो वाला ब्लॉग शूट किया था ना, मतलब उसमें मेरे गोप्रो में बैटरी डाउन थी, जिसकी वजह से कुछ भी रिकॉर्ड नहीं हो पाया। तो फिर से आया हूँ मैं तुम्हारे लिए एक ये क्लिप रिकॉर्ड करने फ्लाई बाय की। तो सब्सक्राइब कर देना। भाई सेक्सी यार, पिकअप ऐसा है यार, क्या बोलूं। BS3 है ना, रॉ पावर है यार, मैन रॉ मशीन। देखो बाप रे बाप, मैंने तो स्पीड चेक करी नहीं कितनी पहुंची, पर फिर भी भाई बहुत बहुत वो था इंस्टेंट।
अंकल जी सामने आ गए मैन। ओ बाप रे बाप, थोड़ा रिस्क भी है यार। देखो मैं ये जो कर रहा हूँ ना, ऐसे कॉपी मत करना, क्योंकि देखो यार स्किल्स बहुत मैटर करती है। ऐसे तुम चलाओगे, ये थोड़ा अर्बन रास्ता है, मैं तुम्हें पहले बता दूं, ये थोड़ा है अर्बन रास्ता, ठीक है, जिसके वजह से यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा रिस्क है। पर भाई देखो कॉपी मत करना, स्किल्स हो तभी यूज़ करना, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है। तुम हाईवे जा सकते हो, पर मैं हाईवे की मुझे ज़रूरत नहीं है, तभी एक छोटा सा फ्लाईबैक के लिए मैं हाईवे कहाँ जाऊँ, इसलिए मैंने यहाँ पे कर दिया। एंड दोपहर के वक्त ये खाली रहता मोस्टली, ठीक है, तो ऐसे कभी कॉपी मत करना। तो बस इतनी फ्लाई बाय करेंगे, ज़्यादा फ्लाई बाय करके क्या करेंगे। साउंड तो तुम्हें एक बार ही सुनना है। इतनी भी पता है गाड़ी पूरी गर्म होगी। देखो ये देखो हीट लेवल देखो पूरा एच पे है भाई साहब। एक जो क्लिप बनी थी ना वो मुझे बहुत पसंद थी यार, पर वो तब मैंने घर जाके चेक करा यार, वो क्लिप शूट ही नहीं हो पाई, जिसकी वजह से ना इतना बुरा लग रहा है मेरे को। दूसरी बार फिर से आना पड़ा, ठीक है, अब मैं क्या करूँ यार, अब तुम्हारे लिए फिर से आना पड़ा, कोई दिक्कत नहीं है यार। अब मैंने चेक करा मेरे गोप्रो में बैटरी थी ही नहीं। तो भाई साउंड चेक कर लिया होगा यार, कितना लाउड साउंड था इसका, ठीक है। तो भाई वोट पे जरूर बता देना ऐसा खौफनाक साउंड रखना चाहिए इस बाइक के लिए या नहीं, ठीक है। तो भाई लुक देख लो एक बार, ओए होए धूप में क्या चमकती है अपनी गाड़ी। गाइस जैसे कि यार देखा होगा आपने कि भाई बहुत ज़्यादा लाउड साउंड था। मतलब देखो कैमरे में तुम आइडेंटिफाई नहीं कर पाए होगे, मतलब तुम्हें बहुत स्वीट लगा होगा, पर जिसने रिकॉर्ड करा भाई वही जानता है कि कितना ज़्यादा लाउड था। तो वो साइड से गया, सामने से गया, ठीक है। तो ये था बेसिकली मेरा एक एग्जॉस्ट एक्सील का डुअल बैरल, ठीक है। अब 390 सीसी से ज़्यादा धाड़ रही है। तो यार तभी मैंने एक छोटी सी मतलब वीडियो बनाई थी कि तुम्हारा मतलब मेरे को वोटिंग की ज़रूरत है, ताकि देखो सीन क्या है ना, मैं चाहता हूँ कि भाई मेरी यूट्यूब फैमिली के हिसाब से मैं चलूँ, जो तुम्हें पसंद हो वो मैं वही करूँगा, ठीक है। तो भाई वोटिंग याद से कर देना, कमेंट में बता देना कि भाई रखना है तो हाँ डैनियल भाई रखो, नहीं रखना तो डैनियल भाई मत रखो, हटा दो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इशू नहीं है। जिसकी ज़्यादा वोटिंग होगी मैं वही करूँगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं रख भी सकता हूँ हटा भी सकता हूँ यार, बस ये सब आप पे डिपेंड है। और प्रॉमिस अगली वीडियो बड़ी और सेक्सी सी लाऊंगा, ठीक है। तो जब तक के लिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, टाटा बाय बाय, लव यू ऑल। और कमेंट कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, पीस आउट।